चिकनी चुगलू को पकड़कर चुम्मा चाटी कर लेती है, जिससे चुगलू तो फुल मूड में आ जाता है, लेकिन उसकी जीएफ उसको चलने को कहती है। लेकिन जब चुगलू नहीं सुनता तो दोनों अपने अपने रास्ते चली जाती हैं, जिनको ये दोनों अरुआ देख लेते हैं कि तभी चुगलू का माल चला जाता है। वही दूसरी तरफ चिकनी भी चली जा रही होती है, लेकिन चिकनी फिर भी चुगलू को एक मौका देती है और चुगलू इस बार मौका देखकर चिकनी को भी देखता है कि चिकनी तो अपने अड्डे पर जा रही थी। अब चुगलू एक बार और बजाने के लिए उसके पीछे पीछे जाने लगता है, जिसको देखकर ये दोनों भी अपनी प्लानिंग बनाते हैं और चुगलू का पीछे जाने लगते हैं। यहाँ चुगलू चिकनी के अड्डे पर चला जाता है और चिकनी की मिठाई लेकर वापस आता है, जिससे जब लंबू पूछता है इतने में ही चिकनी बाहर आकर इनको भी मौका देती है, जिसका फायदा उठाने के लिए ये पीलू जाता है। जिसके बाद लंबू बचा होता है, तभी पीलू भी जाकर ये भी चिकनी की मिठाई लेकर आ जाता है, लेकिन ये पीलू लंबू को वहाँ जाने से रोकता है, मगर लंबू भी मिठाई खाना चाहता है, इसीलिए वो भी चिकनी के अड्डे पर जाता है। लेकिन उससे पहले वीडियो को एक लाइक कर दीजिए तो